नमस्कार दोस्तों। मैं ये नहीं जानता कि आप ये वीडियो कितनी देर तक देखेंगे, लेकिन अगर आप पूरा देखते हैं तो मुझे ये यकीन है कि आपका दिल भी भर जाएगा। छिंदवाड़ा में कुछ ऐसा हादसा हुआ है। 22 दिन 16 डायलिसिस 13 लाख रुपए का खर्च। उस बच्ची का नाम है ज्योति फूले, जो हमारे बीच नहीं रही। उनके पिता का नाम है सुशांत ठाकरे, जो एक प्राइवेट स्कूल में टीचर हैं। एक दिन अचानक उस बच्ची के पेट में दर्द होता है, तबीयत खराब होती है, उसको पास के अस्पताल में ले जाया जाता है, वहां इलाज कराया जाता है। तो वही डॉक्टर की फितरत, एक ग्रीन वाली गोली और एक रेड वाली गोली सुबह शाम खाओ, ठीक हो जाएगा। वो जाती है घर, शाम को तबीयत ठीक रहती है, फिर अचानक उसके पेट में दर्द होने लगता है। वोमिटिंग करती है, ग्रीन हरी कलर की वोमिटिंग होती है। तो उसके पापा काफी ज्यादा डर जाते हैं कि शायद बात बढ़ न जाए, तो वो भाग करके अस्पताल जाते हैं। फिर वहां पता चलता है, डॉक्टर कहते हैं कि भैया हम इस चीज को नहीं समझ पा रहे हैं, आप एक काम करिए, आप दूसरे अस्पताल में चले जाइए। मतलब उनके कहने का ये था कि अब ये केस हमारे बस में नहीं है। जैसे कहते नहीं है हमारे लफ्जों में कि डॉक्टर ने जवाब दे दिया है। तो उन्होंने कहा कि इनके इन्फेक्शन हो गया है शायद किडनी में, कंफर्म नहीं था। उन्होंने कहा कि शायद किडनी में इन्फेक्शन हो गया है, आप इनको लेके चले जाइए दूसरे अस्पताल में। तो वो भागते दौड़ते गए, वहां पर उन्होंने एडमिट कराया उसको। 22 दिन 16 डायलिसिस 13 लाख रुपए का खर्च, फिर भी वो बच्ची आज हमारे बीच नहीं रही। ये किसकी लापरवाही है? आप बताइए हमको, ये किसकी लापरवाही हो सकती है? वो बंदा सुरेश ठाकरे लगातार 16 दिन दौड़ता रहा, भागता रहा। उसके पास पैसे नहीं थे। एक प्राइवेट टीचर के पास अनुमानतः कितने पैसे हो सकते हैं? लेकिन आखिर संतान होती है, चाहे जिसकी भी हो, वो हर संभव प्रयास करता है कि हमारे बीच रहे। उन्होंने अपना हर संभव प्रयास किया। दोस्तों ने उनकी फाइनेंशियल सपोर्ट की। मुंबई के एक एनजीओ ने 1 लाख रुपए की मदद की। गवर्नमेंट सरकार ने अब जो ज्योति ठाकरे अब नहीं है हमारे बीच, अब वो 5 लाख रुपए मुआवजा दे रहे हैं। उनके कहने का मतलब केवल यही है सुरेश ठाकरे का कि हमको 5 लाख रुपया मत दीजिए, हमको न्याय चाहिए। ये एक पिता की पीड़ा नहीं, ये सचमुच में एक भयावह हादसा है। क्या हमारे सिस्टम में इतना लूपहॉल है? कितनी मेडिकल में पैसे खर्च हो रहे हैं? क्या ऐसे डॉक्टर हैं ही नहीं जो ये बता सकें कि यार ये समस्या है, ये दिक्कत है, इस चीज से ठीक हो जाएगी? ऐसे डॉक्टर हमारे बीच है ही नहीं। चुनौतियां कितनी बड़ी हैं। अब गांव में ऐसे क्या अस्पताल नहीं है जिससे हम अपना इलाज करा सकें? हमको शहर में ही भागना पड़ेगा। शहर में जाओ तो 13 लाख रुपए का खर्च। एक मिडिल क्लास फैमिली के पास इतना पैसा आए कहां से? उन्होंने अपनी एफडी तोड़वाई, उनके भाई ने काफी सपोर्ट किया कि जो भी हो बस सके हमारे बीच ये रह सके, लेकिन आज हमारे बीच नहीं। ये किसकी कमी हो सकती है? यही ज्योति आगे चल करके सोफिया कुरैशी जैसी बनती, जो हमारे भारत का नाम रोशन करती। एक भाभी विद्वान बनती, साइंटिस्ट बनती, कुछ न कुछ तो जरूर करती वो अपने लाइफ में। कहते नहीं है कि 2047 में विकसित होने वाले हैं। अब वो विकसित की बताइए कि जब हम लोग इस श्रेणी में है तो इतना मेंटलिटी रखते हैं, सोचते हैं किसी की चीज के बारे में राय रख सकते हैं। अगर वो 2047 में बड़ी होती, 20-25 साल की होती, तो उसकी मेंटलिटी कितना ज्यादा होती आगे, वो कितना योगदान दे सकती थी अपने हुनर का भारत के विकास में। ऐसे ही ज्योति ही नहीं, ऐसे हजारों हमारी छोटी बहनें हैं, भाइये हैं जो हमारे बीच नहीं रहते हैं। सरकार कहती है भ्रूण हत्या गलत है। आप ये बताइए, एक इंसान आपके सामने मर जाए, ये सही है? किस हद तक सही है? हम कहाँ कमी कर रहे हैं, कहाँ हमारी लूपहॉल है, उस पर आप काम क्यों नहीं कर रहे हैं? आप उस पर ध्यान क्यों नहीं दे रहे हैं? अभी यही कोई एक चुनावी एजेंडा होता, उसमें कोई समस्या आती तो उसका समाधान निकालने के लिए आपको ज्यादा समय नहीं लगता। लेकिन ये सदियों से ही समस्या चली आ रही है। कितने आर्टिकल लिखे गए, कितने विद्वानों ने बातें कही कि यहाँ लूपहॉल है, आप नहीं समझ पा रहे हैं उस चीज को। भारत हमारा एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, बस एक ही समस्या है इसमें, देरी। हर चीज में देरी। हम ये कह रहे हैं हमको भूख लगी हुई है, और आपका कहना है कि चलिए ठीक है हम आपको खाना खिला रहे हैं, आप 52 प्रकार का व्यंजन ला रहे हैं, उसमें कितना टाइम लग रहा है कि हमारा भूखे से ही प्राण चला जाए। तो ऐसे खाने से क्या मतलब? सूखा नून रोटी खा के आदमी सरवाइव कर लेगा, कम से कम सरवाइव तो करेगा। हम ये नहीं कहते हैं मेरा
स्वतः ये विचार मानना यही है कि डेमोक्रेटिक अच्छा चीज होता है, लोकतंत्र सबसे अच्छा है। इसमें किसी भी निर्णय लेने की बहुत अच्छी ताकत होती है। इसमें जो भी निर्णय लिया जाता है एक प्रकार से कहे तो 99% सटीक और सही होता है। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती क्या है इसमें? देरी। हर चीज में देरी की समस्या है। इस चीज को आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। आपके पास विद्वानों की कमी नहीं है, एक से बढ़ के एक विद्वान है। इस चीज के बारे में बस यही है, आप सोच नहीं पा रहे हैं कि लू फॉल जो है इसको दूर कैसे किया जाए। कम से कम आगे बढ़िए, अग्रसर होइए, ऐसी हादसा अब दोबारा ना हो। बस मैं यही कहना चाहूंगा। बाकी आप लोग समझदार हैं। ये केवल सुशांत ठाकरे की पीड़ा नहीं है, ऐसे हजारों पिता हैं जो हमेशा अपने आंसू बहाते हैं।